एक ऐसा जीव जो आज से करोड़ों साल पहले इस धरती पर राज करता था, जिसकी सिर्फ एक दहाड़ कई किलोमीटर तक सुनाई देती थी। नाम था टायरेनोसोरस रेक्स, या आप कह सकते हैं डायनासोर्स का असली राजा। इसके दांत कोई आम दांत नहीं थे। 9 इंच लंबे, इतने तेज कि एक झटके में शिकार को चीर दे। और इसका सबसे बड़ा राज इसके छोटे छोटे हाथ, जिनका काम आज तक वैज्ञानिक पूरी तरह नहीं समझ पाए हैं। टी रेक्स सिर्फ एक डायनासोर नहीं था, वो था कुदरत का एक ऐसा हथियार जो आज भी रहस्य बना हुआ है। अगर आपको ऐसे रहस्यमय फैक्ट्स पसंद हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें अगला रहस्य